हेलो दोस्तों, आज हम इस वाटर पम्प मोटर को एक स्पिन टाइमर से कंट्रोल करने जा रहे हैं। एक ये वर्कशॉप से आप लेकर आ जाइएगा, मिल जाएगा। इसका जो 2 वायर है, एक वायर को आप फेस में और वही वायर को जो आप प्लग बोर्ड में जाता है उस वायर में कनेक्ट कर दीजिएगा। जैसे अभी कनेक्ट करके दिखाया गया है, देखिए पूरा सीरीज जैसा। उसके बाद इस मोटर को स्टार्ट कर दीजिए। इससे फ़ायदा यह होगा कि 15 मिनट 10 मिनट आप जितना मिनट के लिए इसको चलाइएगा उतना मिनट चल के पम्प मोटर रुक जाएगा, जिससे आपका पानी वेस्ट नहीं होगा।